अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है। मैं ठीक हूँ। आज मैं आप लोगों से स्मोकी फ़िश फ्राई की रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत लाजवाब होती है यार, बहुत मज़े की बनती है। सबसे पहले मसाला देख लेते हैं इसका। तो भुना धनिया है, भुना कुटा ज़ीरा है, हल्दी पाउडर है, रेड चिल्ली है, सॉल्ट है और जिंजर गार्लिक पेस्ट है, अजवाइन है, जर्दे का रंग है, सिरका है, चिल्ली सॉस है, चाट मसाला है, कुटी हुई मिर्चें हैं। ये सब मैं फ़िश पे मैरिनेट कर दूंगी और 2 घंटे तक रख दूंगी। 2 से ज़्यादा भी रख सकते हैं आप लोग जैसा चाहें, जितनी देर रखेंगे उतना ही मसाला अच्छा सा मिक्स हो जाएगा। फ्राई करने के बाद कोयले का मैं इस पे स्मोक कर दूंगी और ये बन जाएगी स्मोकी फ़िश। ऊपर से चाट मसाला और लेमन डालेंगे और फिर इसको एंजॉय करेंगे। वीडियो पसंद आए तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को, वीडियो को लाइक कर दो, मुझे दुआओं में याद रख।